الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے تنہا رازق ہے ہمارے اور آپ کے نفع و نقصان کے سارے معاملات کا اکیلا ذمہ دار ہے اور ہم سب کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں اپنا نبی و رسول نبوت کے سلسلے کے آخری کڑی آخری نبی و رسول اپنے دین کے سلسلہ جو اللہ نے چلایا تھا اس سلسلے کے آخری کڑی دین اسلام کو لے کر آنے والا نبی بنایا اور آپ نے اس دنیا کے اندر اس دین پر عمل کر کے ہمارے اور آپ کے سامنے وہ نمونہ پیش فرمایا جو ہمیں یہ سکھلاتا بتلاتا ہے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے آخرت کی کھیتی کیسے کی جاتی ہے دنیا میں جیتے ہوئے دنیا کے سارے معاملات میں اپنے آپ کو داخل رکھتے ہوئے سب سے جوڑے ہوئے بھی آخرت کی فکر میں کیسے جیا جاتا ہے اور آخرت کو دنیا پہ کیسے ترجیح دی جاتی ہے اس کا عملی نمونہ پیش فرمایا ہے حاضرین جمعہ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم میں سے ہر ایک پر یہ ضروری ہے کہ ہم آخرت پر ایمان لائیں
یوم جزا بدلے کا دن آخرت کا دن یہ ہمارے اور آپ کے ایمان کا حصہ ہے. آخرت پر ایمان کے کئی تقاضے ہیں. آخرت پر ایمان لانے کا مطلب کئی باتوں کو تسلیم کرنا اور ان کا استحضار رکھنا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ہم ایمان کی چھ باتوں کو جو مانتے ہیں، اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان، آخرت پر ایمان، اور ساتھ ہی اچھی اور بری تقدیر پر ایمان جو ہم لاتے ہیں، اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ یہ ایمان ہمارا اپنا دل کا عقیدہ بھی ہے، ہمارے اعضاء جوارح کا عمل بھی ہے. جو بات ہم مانتے ہیں اس کے ماننے کا اثر ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں ہونا چاہیے، یہی ایمان ہے. اہل سنت والجماعت کے پاس ایمان عمل صالح کو شامل ہے، عمل بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اگر ہم آخرت پر ایمان رکھنے والے ہیں تو پھر آخرت کے اس ایمان کا اثر میری اور آپ کی عملی زندگی کے اندر نظر آنا چاہیے. حاضرین گرامی، ایک مسلمان کا جب آخرت پر ایمان ہے تو اس ایمان کا یہ لازمی تقاضا ہے کہ وہ یہ سبق کبھی نہ بھولے کہ وہ دراصل آخرت میں اپنی کامیابی اور کامرانی کے لیے محنت کر رہا ہے. اسے اس دنیا میں بھیجا گیا، اس دنیا کے اندر اسے رشتے ناتے دیے گئے، اس دنیا کے اندر اسے کاروبار دیا گیا، اس دنیا کے اندر اسے مسائل سے جوڑا گیا، اس دنیا کے اندر مختلف قسم کے حالات سے وہ گزرتا ہے. اس دنیا کے اندر ایک انسان کی صبح و شام طرح طرح کے مسائل میں گھری نظر آتی ہے، لیکن اس سب کے باوجود مومن، ایک مسلمان، اس حقیقت کو کبھی نہیں بھولتا کہ میری اس پوری دنیا میں اصل میرا نشانہ میری اپنی آخرت ہے. میں آخرت کی کامیابی کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا گیا ہوں. میں جنت میں تھا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھا تھا، ہم سب حضرت آدم کی پیٹھ میں تھے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو جنت سے نکال کر دنیا میں بھیجا تو ایک طرح سے ہمیں جنت سے نکال کر دنیا میں بھیجا ہے. اور یہ سبق مسلمان ہمیشہ یاد رکھتا ہے کہ چاہے کچھ ہو جائے، میں جس جنت سے نکال کر بھیجا گیا ہوں اسی جنت میں واپس لوٹنے کی فکر میں جینے کے لیے یہاں بھیجا گیا ہوں. یہاں میری زندگی کی ساری دوڑ دھوپ کا اصل مقصد آخرت ہے. اصل مقصد مجھے اپنی جنت میں واپس جانا ہے، جس جنت میں اللہ نے مجھے رکھا تھا. اللہ تعالیٰ نے جس جنت سے نکال کر دنیا میں بھیجا تھا اسی جنت میں مجھے واپس لوٹ کر جانا ہے. یہ ایک مومن کے یوم آخرت پر ایمان کا ایک لازمی تقاضا ہے، اور ایک ایسا اثر ہے جو اس کے دل و دماغ پہ رہتا ہے. اور جب دل و دماغ اس ایمان کے زیر اثر رہتے ہیں، دل و دماغ جب اس ایمان کو قبول کرتے ہیں، تو پھر لازمی طور پر اس کے دل و دماغ کا یہ اثر اس کے اعمال کے اندر نظر آتا ہے. پھر اس کی زبان جب بولتی ہے تو آخرت کے ڈر کے ساتھ بولتی ہے، اس کی نگاہیں جب دیکھتی ہیں، اس کے کان جب سنتے ہیں، اس کے ہاتھ جب کچھ کرتے ہیں، اس کے پیر جب کسی طرف چلتے ہیں، اس کے اپنے معاملات دنیا کے اندر جب کبھی کسی کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، وہ صرف آخرت کی فکر میں ہوا کرتے ہیں. بھائیوں، آج آپ حضرات اور خواتین کو میں یہی سبق یاد دلانا چاہتا ہوں. دیکھیں، یہ بات ہم یاد رکھیں کہ آخرت کا یہ سبق جب تک ہمیں یاد رہے گا، ہماری دنیا صحیح رخ پر چلتی رہے گی. جس دن میری اور آپ کی زندگی سے آخرت میں جواب دہی کا، رب العالمین کے سامنے کھڑے ہونے کا یہ احساس ختم ہو جائے گا، ہماری اور آپ کی دنیا کو کوئی اور قاعدہ قانون پوری طرح سے سدھار نہیں سکتا. دنیا کے قانون ہیں، دنیا کی سزائیں ہیں، دنیا میں نفع و نقصان کے پیمانے ہیں، دنیا میں تعریف اور مذمت کا ڈر ہے، دنیا کے اندر کسی کو کھونے کا، کسی کو پانے کا اپنا ایک انسان کی زندگی کا معاملہ، یہ ساری چیزیں ایک انسان کو وقتی طور پر صحیح ٹریک، صحیح راستے پہ رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر واقعتاً پوری طرح ابتدا سے اخیر تک سفر اگر با مقصد ہونا ہے، صحیح رخ پر اگر چلنا ہے، تو ہم اور آپ کو اس احساس کو، اس آخرت پر ایمان کو اپنے دل و دماغ کے اندر تازہ رکھنا پڑے گا. یہیں سے میری اور آپ کی عملی زندگی کا سدھار ہو سکتا. اسی لیے آج آپ حضرات کے سامنے یہ بات میں رکھنا چاہتا ہوں کہ بھائیو، آخرت اور آخرت کے معاملات کو بکثرت پڑھا کرو، بکثرت سنا کرو. جنت کے حالات بکثرت پڑھا کرو، سنا کرو.
जहन्नम के हालात को ज्यादा से ज्यादा सुना करो, पढ़ा करो, कि वो हालात जब हमारे दिलो दिमाग पर बार बार गुजरते रहेंगे तो उन हालात का मेरी और आपके अमली जिंदगी पे असर नजर आएगा। और यकीन करें, कुरान मजीद के अंदर अगर पूरा कुरान आप पढ़कर देख लें, सबसे ज्यादा जिन बुनियादी मौजूआत को बार बार दोहरा कर बताया गया, बार बार जिनका तज़किरा कुरान में आता है, उनमें से आप देंगे कि तौहीद के बाद सबसे ज्यादा तज़किरा आखिरत का आता है। यौम आखिरत, यौम जज़ा, यौम हिसाब, जन्नत का दिन, जहन्नम का दिन, अल्लाह के सामने खड़े होने का दिन, अल्लाह के सामने जवाबदही का दिन, अल्लाह ताला के सामने अपने आमाल नामे खोले जाने का दिन, हमें अपने एक एक अमल के बारे में जवाब देने का दिन, यह दिन जब तक मेरे और आपके दिलो दिमाग में रहेगा, और बल्कि यूं कहिए कि हमारे हवास पर छाया रहेगा, तब तक मेरी और आपकी चाल सही रहेगी, मेरा और आपका चलन ठीक रहेगा, मेरी और आपकी बंदगी का ये जो सफर है ये सही सिमत में जारी रहेगा। और अगर ये कमजोर पढ़ा, ये कमजोर पढ़ा, तो याद रखो आखिरत जाती है तो दुनिया आती है, आखिरत जाती है दुनिया आती है। और जब आदमी पर आखिरत का खौफ हुकूमत ना करे, अल्लाह के सामने जवाबदही का एहसास अगर आदमी के ऊपर ना हो, तो फिर ये कमजोर पड़ता है तो जाहिरी बात, जाहिर सी बात है कि दुनिया मुझ पर और आप पर मुसल्लत हो जाती है, मेरे और आपके दिलो दिमाग पर दुनिया की हुकूमत होती है, और हम और आप अब्दुद्दीनारी व दिरहम, दीनार और दिरहम के बंदे बन जाएंगे, दौलत के पुजारी बन जाएंगे, पैसे के पीछे भागने वाले बन जाएंगे, दुनिया की नेमतों में डूबने वाले बन जाएंगे, गाफिल होंगे, गफलत की मार हमारी अकल पे पड़ेगी, हम और आप इस दुनिया के बोझ तले इतने दब जाएंगे कि दुनिया को उठा भी नहीं सकेंगे और दुनिया से पीछा छुड़ा भी नहीं सकेंगे। माफ करना, आज हमारी और आपकी जिंदगी में हम ये जो लोगों को भाग दौड़ करते देखते हैं, अक्सर वेशतर लोगों के हालात, हम सब के हालात करीब करीब कमोबेश यही दिखते हैं कि दुनिया को हम उठाना चाहते हैं, उठा नहीं पा रहे हैं, हांप रहे हैं, कांप रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं कि ये दुनिया हाथ आती भी नहीं है, दामन छोड़कर जाती भी नहीं है, ना हम दुनिया के हो पा रहे हैं, ना दुनिया हमारी हो पा रही है। आज मेरी और आपकी अमली जिंदगी की भाग दौड़ का खुलासा यही है। भाइयों, आज हमारी और आपकी जिंदगी मुश्किल क्यों है आपको पता है? मुश्किल इसलिए है कि हमने इस दुनिया को अपने जिंदगी का मकसद बना लिया, जो दुनिया कभी किसी की हुई नहीं और जिसकी हुई उसके पास कभी रही नहीं। दुनिया कभी किसी की हुई नहीं और बड़े बड़े बादशाह, हुक्मरान, साहेब सरवत, कारोबारी, जमींदार वगैरह वगैरह, दुनियादार जितने हुए उनके पास ये दुनिया रही नहीं, बस उसका बोझ इंसान उठाता रहा। अपनी जिंदगी में जितना बोझ उसने उठाया उसमें से बमुश्किल 10%, 5% फायदा उठाया, 90-95% जिंदगी पर इस दुनिया को अपना बोझ बनाए उठाता रहा, और जब दुनिया से गया तो वही खाली हाथ लेकर गया, सारी दुनिया को अपने पीछे छोड़ कर गया। इस्लाम कहता है ऐसा बोझ उठाने का फायदा क्या है, ऐसा बोझ ढोने का फायदा क्या है कि जिस बोझ से 5-10% फायदा उठाते हो, जिंदगी भर का बोझ बनाए रखते हो, हांपते हो, कांपते हो, परेशान रहते हो, बिलाखिर सब कुछ छोड़ छाड़ कर एक झटके में दुनिया से चले जाते हो, इससे तो बेहतर यही है ना कि उस आखिरत के लिए तुम मेहनत करो, उस आखिरत के लिए कोशिश करो कि जितने तुम उसके होगे उससे ज्यादा वो तुम्हारी बन जाएगी। जितना तुम अपने आप को आखिरत वाला बनाओगे, ये आखिरत इतनी ही वफादार है। दुनिया बेवफा है, आखिरत तुम्हारी वफादार है। ये दुनिया बेवफा है, आखिरत तुम्हारी वफादार है। इस दुनिया में तुम सारी मेहनत करके भी महरूम रह सकते हो, लेकिन आखिरत के लिए जर्रा बराबर भी नेकी करोगे, जर्रा बराबर, तीन के बराबर भी, अल्लाह ने फरमाया फमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, आखिरत इतनी वफादार है कि अगर आखिरत में कामयाबी की नीयत से अल्लाह की बंदगी के जज्बे में एक जर्रा बराबर भी नेकी करोगे, तुम भूल जाओगे, वो तुम्हें वापस लौट आएगी, तुम्हें याद दिलाएगी। मेरे भाइयों, वफादार आखिरत के पीछे दौड़ने के बजाय बेवफा दुनिया के चक्कर में हम और आप आज मुब्तला हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कितने प्यारे अल्फाज में समझाया, देखें, अल्लाह ने फरमाया बल तुसिरून अल हयात दुनिया, बल्कि मामला तुम्हारा यह है कि तुम दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो, प्रायोरिटी तुम्हारी, तरजीह तुम्हारी, तुम्हारी मेहनतों का महवर, मरकज
तुम्हारी इतारी तवज्जो तुम्हारी दुनिया है, तो सिरूनल हयात दुनिया, इस दुनियावी जिंदगी को तुम तरजीह देते हो, वल आखिरत खैरु व अबका, आखिरत हालांकि दुनिया के मुकाबले में ज्यादा अच्छी भी है और दुनिया के मुकाबले में हमेशा रहने वाली भी है। ये दुनिया के मुकाबले में अच्छी भी है और दुनिया के मुकाबले में ज्यादा रहने वाली भी है। याद रखो भाइयों, जो आखिरत के मुकाबले में दुनिया और दुनिया के मुकाबले में आखिरत के सौदे को ना समझ सके, वो दुनिया का सबसे ज्यादा नादान और ना समझ इंसान है। मैं आपसे कहूं कि आपके सामने आपकी एक दौलत है, दो चीजें आपके सामने पड़ी हैं, एक चीज वो है जिसका फायदा कम है, नफा कम है और चंद दिन बाद उसे छोड़ भी देना है, और दूसरी चीज वो है जो ज्यादा मुफीद है, बेहतर है, अच्छी है, उम्दा है, मजेदार है और साथ में तुम्हारे पास रहने वाली है। दुनिया का कौन सा ऐसा अकलमंद होगा दूसरी चीज को छोड़कर पहली चीज को अपना ले? वो हम ही हैं, वो नादान हम ही हैं जो आखिरत हमेशा रहने वाली उसे छोड़कर फानी दुनिया के पीछे लगे हुए हैं। वो हम ही हैं जो आखिरत जैसी बेहतरीन बदले की चीज को छोड़कर दुनिया की आर्जी चीजों के पीछे, कम हैसियत, कम वक्त, बेमजा या अधूरे मजे वाली चीजों के पीछे पड़े हुए हैं। भाइयों, इसीलिए आज आप हजरात को यह बात मैं याद दिलाना चाहता हूं कि देखो, आखिरत का रास्ता दुनिया से होकर गुजरता है। ये अल्लाह ताला तक का फैसला, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अल्लाह ताला ने हमारे और आपके मुकद्दर में लिखा है कि हमें अपनी आखिरत में कामयाब होने के लिए हमें दुनिया से गुजरना पड़ेगा। इस दुनिया से गुजरे बगैर हम और आखिरत तक नहीं पहुंच सकते। हमारी आखिरत मंजिल है तो सफर हमारा यही दुनिया है। इसी दुनिया से गुजरते हुए हम और आपको अपनी आखिरत, अपनी मंजिल को पाना है, तो यहां हमें दो बातें यकीनन याद रखनी पड़ेंगी। पहली बात यह कि यह दुनिया रास्ता है, मंजिल नहीं। यह दुनिया रास्ता है, मंजिल नहीं। यह दुनिया रास्ता है, ठिकाना नहीं। यह दुनिया सफर का मुकाम है, मेरी और आपके रुकने की जगह नहीं। ये दुनिया छूटने वाली है, छोड़ के जाने वाली है, या हमें इसको छोड़कर जाना है। जहां रुकना है, जहां हमें ठहरना है, वो हमारी और आपकी आखिरत है। ये पहली हकीकत हमें याद रखनी चाहिए। और दूसरी चीज ये भी याद रखनी चाहिए, ये दुनिया रास्ता है और यही दुनिया मेरी और आपकी आखिरत की राह में रुकावट भी है। ये दुनिया रास्ता भी है, ये दुनिया रुकावट भी है। जो आदमी इस हकीकत को न समझे वो अपनी मंजिल को नहीं पा सकता। जो आदमी इस हकीकत को याद ना रखे वो अपनी मंजिल को नहीं पा सकता। जो आदमी इस दुनिया को मंजिल समझ बैठे या इस दुनिया को अपनी आखिरत की राह में रुकावट ना समझे, वो इंसान इस दुनिया के फितने से अपने आप को बचा नहीं सकता, इस दुनिया के सहर से, इसके जादू से अपने आप को आजाद नहीं कर सकता। वो इंसान इस दुनिया के चक्कर में घूमता रहेगा। आपने देखा है, सुना है, पढ़ा है, कोल्हू का बैल चक्कर लगाता रहता है। उसको सिर्फ इतना पता है कि मेरा काम घूमना घूमना है, उससे ज्यादा उसे कुछ पता नहीं चलता। दुनिया का गुलाम कोल्हू का बैल हुआ करता है जो चक्कर तो लगाता है लेकिन उसे इससे ज्यादा कुछ नहीं मालूम कि इसके आगे भी कोई दुनिया है, इससे आगे भी मुझे कुछ करना है। मेरे भाइयों, आज मेरे और आपके ईमान की यह आजमाइश है कि अल्लाह ने आखिरत पर ईमान की शक्ल में हम और आपको जो ये ईमान दिया था कि आखिरत के लिए जीना सीखो, कूनू मिना बना आखिरा, आखिरत के अंदर कामयाबी के जज्बे में जीने वाले बंदे बनो, इसको भुलाकर हमने अब्दु दीनारी व दिरहम, दीनार व दिरहम की बंदगी को का रास्ता मुंतखब किया। यह आज हमारी और आपकी दुनिया की बहुत बड़ी सच्चाई है। आज आप देख लो, हमारी सुबह से शाम तक की सारी मेहनत, कोई 12 घंटे मेहनत करता है, कोई 14 घंटे मेहनत करता है, कोई 18 घंटे मेहनत करता है। भाइयों, अपने आप से पूछ कर देखो कि इन 18, 14, 12 घंटों में हमारी और आपकी दुनिया के लिए हम कितना करते हैं, हमारी और आपकी आखिरत के लिए कितना करते हैं। इस्लाम बताता है कि हम और आप अगर रोजी रोटी भी कमा रहे हैं लेकिन सही नीयत के साथ कमाएंगे तो यह भी मेरी और आपकी आखिरत होगी, लेकिन यह दुनिया भी हम दुनिया के लिए कमाते हैं, आखिरत के लिए नहीं कमाते हैं। यह दुनिया भी हम और आप अपने आप की, अपनी औलाद की दुनियावी बेहतरी की फिक्र में कमाते हैं,
इस दुनिया की बेहतरी से आखिरत की बेहतरी को जोड़कर देखना, आखिरत की बेहतरी को जोड़कर सोचना, आखिरत की बेहतरी की फिक्र में जीना, यह सबक हमने आज भुला दिया है। और आज मेरी और आपके ईमान की यह बड़ी आजमाइश है कि आखिरत पर मेरा और आपका ईमान क्या फिर से मुझको और आपको यह सबक याद दिलाता है कि हम और आप अपनी आखिरत को फिर से मुकद्दम रखते हैं कि नहीं रखते हैं। यह आपके मेरे और आपके ईमान की आज आजमाइश है। मेरे भाइयों, इस हकीकत को याद रखो कि यह दुनिया मेरी और आपका रास्ता है। इस दुनिया में हमें जीना पड़ेगा। इस मामले में लोग आम तौर पे दो रास्ते, दो तरीकों, दो तरह से गलती करते हैं। कुछ लोगों ने आखिरत के लिए जीने का मतलब यह समझ लिया कि दुनिया सारी की सारी छोड़कर जंगलों बयाबान में चले जाएं, किसी पहाड़ की चोटी पे चले जाएं, किसी गार में जाकर बैठ जाएं, बीवी बच्चे कारोबार इन सारी चीजों से पीछा छुड़ा लें, या फिर किसी आस्थाने किसी मजार पे जाके मुजावरी कर लें, या फिर दुनिया के सारे लोगों से कटकर किसी कोने में जाके बसेरा कर ले। लोगों ने समझा कि आखिरत के लिए जीने का मतलब यह है कि दुनिया को छोड़ दिया जाए। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यह मोमिनों का तरीका नहीं, यह मुसलमानों का तरीका नहीं, यह ईमान वालों का तरीका नहीं कि वह दुनिया छोड़कर दुनिया से बाहर चले जाएं, कहें मैं सारी दुनिया वालों से कट जाऊंगा, किसी कोने में जाके जंगलों बयाबान में बसेरा कर लूंगा। यह मोमिन का तरीका नहीं। मोमिन का तरीका यह होता है कि वह दुनिया में रहता है लेकिन दुनिया का नहीं होता है। वह दुनिया में रहता है लेकिन दुनिया का नहीं होता है। दौलत उसके हाथ में होती है लेकिन उसके दिल में दौलत को मुकाम नहीं होती होता। उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत है, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है, ईमान की मोहब्बत है, उसके दिल में अपने मोमिन भाइयों की मोहब्बत है, लेकिन उसके दिल में दौलत के लिए, दुनिया के लिए कोई जगह नहीं। हालांकि दुनिया उसके हाथ में, पूरी दुनिया भी है, वो हुक्मरान भी होगा तो ईमान वाला अगर होगा तो उसकी हुकूमत उसके हाथ में होगी, उसके दिल में नहीं होगी। यह फर्क अल्लाह के नबी ने समझाया। भाइयों, एक गलती तो वो लोग करते हैं जो ये समझते हैं कि आखिरत के लिए जीने का मतलब यह है कि आदमी सारी दुनिया छोड़ दे। यही हुआ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में। एक मरतबा तीन आदमी आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आए। अल्लाह के नबी घर में मौजूद नहीं थे। उम्महातुल मोमिनीन से सवाल किया कि ऐ उम्महातुल मोमिनीन, नबी अलैहिस्सलाम की इबादत बंदगी और आपकी दीनदारी का नज़ारा बाहर से तो हम करते हैं, घर के अंदर अल्लाह के नबी क्या कुछ नेकियां करते हैं। उम्महातुल मोमिनीन ने जब अल्लाह के नबी की इबादतों की कैफियत बताई, अल्लाह के नबी क्या कुछ घर के अंदर करते हैं ये बताया, तो उनको लगा कअन्नहुम तकाल्लुहा, उनको लगा कि नबी की इन इबादतों के मुकाबले में हमारी तो इबादत कोई हैसियत ही नहीं रखती। नबी नबी होकर अगर इतनी इबादत कर सकते हैं तो हम तो आम बंदे हैं, उम्मती, हमें कितनी इबादत करनी चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, तीन लोगों ने तीन इकरार किए, तीन बातों का इजहार किया। एक ने कहा कि मैं आज के बाद रात में सोना छोड़ दूंगा, रात भर इबादत ही इबादत करता रहूंगा, कियामुल लैल में पूरी रात गुजरेगी, आज के बाद सोना मुझ पर हराम है, आराम करना मुझ पर हराम है, मैं कियामुल लैल करता रहूंगा। और दूसरे आदमी ने क्या कहा, कहा मैं आज के बाद में दिन में रोजे ही रोजे से रहूंगा, कभी बिना रोजे के मेरा दिन नहीं गुजरेगा। अल्लाह के नबी इतनी इबादत करते, हम तो उम्मती, हमें बहुत इबादत करनी है, मैं रोजाना हर रोजा ही रोजा रखूंगा, कभी बिना रोजे के मेरा दिन नहीं गुजरेगा। और तीसरे आदमी ने कहा कि मैं शादी ही नहीं करूंगा, शादी करूंगा बीवी की जिम्मेदारी होगी, अल्लाह ने औलाद दी तो औलाद की जिम्मेदारी होगी, उनको पालना, उनको पोसना, उनको खिलाना, उनको पिलाना, उनके मसाइल को देखना, यह सब नहीं होगा, इस सारे झंझट से छुटकारा मैं यूं पालूंगा कि मैं ला तसव्वुजुन्निसा, मैं औरतों से कभी शादी करूंगा ही नहीं, मेरी जिंदगी में घरेलू जिंदगी का हिस्सा ही खत्म कर लूंगा ताकि पूरी तरह इबादत के लिए फारिग हो जाऊं। ये तीनों चले गए, नबी अलैहिस्सलाम वापस लौटे, उम्महातुल मोमिनीन ने सारा किस्सा सुनाया। नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा की मजलिस में खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि देखो अमा इन्नी अख्शाकुम लिल्लाहि व अत्काकुम ला, लोगों सुनो, मैं तुम में अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाला और सबसे ज्यादा मुत्तकी बंदा हूं। और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान की, समझाया, कहा सुनो आखिरत के लिए जीने का मतलब दुनिया छोड़ना नहीं है,
रात में सो, आराम करो, तुम अपने जिस्म का हक अदा करो, लेकिन अपने जिस्म के हक के अदा करने का मतलब यह नहीं कि अपने रब का हक भूल जाओ। दुनिया के अंदर अपने जिस्म का हक अदा करते हुए, उसे आराम देते हुए भी अपने रब का हक याद रखो। दिन में खाने पीने के मामले से पीछा ना छुड़ाओ, खाओ पियो, अल्लाह की नेमतों के मजे लो, लेकिन साथ में यह भी याद रखना कि अल्लाह ताला के लिए रोजे रखना भी तुम्हें चाहिए, इस कबल को याद रखो। और तीसरी बात यह कि बीवी बच्चों को छोड़ छाड़ कर जंगलों बयाबान में जाना यह दीनदारी का मेयार नहीं है। बीवी भी हो, बच्चे भी हो, कारोबार भी हो, मसाइल भी हो, इन तमाम के अंदर घिरे हुए हो, लेकिन फिर भी इनके न होकर हकीकी मानों में अपने रब के बंदे हो, यह जिंदगी तुम्हें गुजारनी पड़ेगी। नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात सिखाई। भाइयों, पहली गलती उन लोगों ने की जिन्होंने आखिरत के लिए जीने का मतलब यह समझा कि दुनिया छोड़ दी जाए। इस्लाम ने सिखाया कि नहीं, दुनिया में रहो लेकिन दुनिया के ना रहो, दुनिया में जियो लेकिन दुनिया के लिए ना जियो। तुम दुनिया के अंदर चलते फिरते रहो, लेकिन तुम्हारा चलना फिरना तुम्हारी आखिरत के लिए हो, इसलिए कि आखिरत किसी और रास्ते से नहीं मिलती, इसी दुनिया के रास्ते से चलकर तुम्हें कमानी है, यहीं से तुम्हें आगे बढ़ना है। लेकिन वहीं ये बात भी याद रखो कि ये दुनिया तुम्हारे सामने बहुत बड़ी रुकावट बनकर खड़ी होगी। तुम इस दुनिया के अंदर जीते रहोगे, इस दुनिया की रंगीनी, इस दुनिया की नेमतों की लज्जत, इस दुनिया की खूबसूरती, इस दुनिया की नेमतों की कसरत, इस दुनिया के अंदर मिलने वाले मजे और इंसानी नफ्स के अंदर आयशो आराम का जो मादा है, वो तुम्हें हमेशा दुनिया का बनाने की कोशिश करेगी। ये सब तुम्हें आखिरत से खींच कर दुनिया की तरफ लाने की कोशिश करेंगे। तुम्हारा माजरा, तुम्हारा मामला क्या होना चाहिए, तुम्हें यह समझना चाहिए कि यह दुनिया मेरे कदम पर है, यह मेरे राह की रुकावट नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ अल्फाज में बता दिया, आपने फरमाया कि देखो, जिस आदमी की फिक्र आखिरत की होगी, जिस आदमी की फिक्र आखिरत की होगी, ये दुनिया उसके पास जलील खार होकर खुद चलकर आएगी, उसके कदमों में आएगी। और जो आदमी दुनिया के अंदर रहते हुए आखिरत के बजाय दुनिया की फिक्र में जिएगा, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हमेशा फकर व फाके के डर में जिएगा, हमेशा दुनिया उसके हवास पर मुसल्लत होगी, वो दुनिया के अंदर जिएगा लेकिन दिल का सुकून उसके पास नहीं होगा, भाग दौड़ करेगा लेकिन हकीकी आराम से महरूम रहेगा, दुनिया के लिए बड़ी तगो दौ करेगा, बड़ी कुर्बानी करेगा, बहुत कुछ झेलेगा, लेकिन इसके बावजूद भी जिंदगी सुकून और इत्मीनान की उस दौलत से महरूम रहेगी जो दौलत अल्लाह तबारक व तआला उन बंदों को नसीब करता है जो दुनिया में रहकर आखिरत के लिए जीते हैं। सुभान अल्लाह। भाइयों, आज मेरी और आपकी जिंदगी का बहुत बड़ा मसला यह है कि हमने इस आखिरत को कहीं ना कहीं थोड़ा सा नीचे ले आने वाली गलती की है, हमने इस दुनिया को कहीं ना कहीं जरा ऊपर मुकाम दे दिया है, और अल्लाह हिफाजत फरमाए, ये दुनिया इतनी अय्यार है, इतनी मक्कार है, इस कदर ज्यादा आदमी को लालची बनाती है, इस कदर ज्यादा आदमी को अपनी तरफ खींचती है, इस कदर पुरकशिश है, इस कदर जज्जाबियत उसके अंदर अल्लाह ताला ने रखी है कि जो इस दुनिया का हुआ, दुनिया मैग्नेट की तरह उसे अपनी तरफ खींचती चली जाती है। वो सारी दुनिया भी कमा लेगा फिर भी उसे इत्मीनान नहीं होगा। आज आपको बताऊं, आदमी से अगर कहा जाता है कि इस्लाम तुम्हें सिखाता है कि अपनी जरूरत से ज्यादा दुनिया को से ताल्लुक ना रखो, आज वक्त का बड़ा मालदार भी यही कहता है कि जितना भी है मेरी जरूरतों के लिए ना काफी है। मसला क्या है, हम अपनी जरूरत के मुताबिक ही कमा रहे हैं, लेकिन ये भूल गए हैं कि हमने जिसे अपनी जिंदगी की जरूरत समझा है वो हमारी जिंदगी की जरूरत नहीं है। दुनिया की बहुत सारी चीजें मेरी और आपकी जिंदगी में ऐसी हैं जिसे हमने अपनी जिंदगी की जरूरत बना लिया, हालांकि वो मेरी और आपकी जिंदगी की जरूरत नहीं है। और जब आदमी जरूरतों की फहरिस्त लंबी कर लेता है तो इन जरूरतों के नाम पर मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर मुतालबात बढ़ते जाते हैं, मेरी और आपकी जिंदगी में तकाजे बढ़ते जाते हैं, मेरी और आपकी जिंदगी में इनका लालच बढ़ता जाता है, और नतीजा क्या होता है, हम इस गलत फहमी का शिकार होते हैं कि मैं अभी अपनी जरूरत के लिए मेहनत कर रहा हूं, अभी मैं अपनी जरूरत के लिए मेहनत कर रहा हूं, हालांकि
इंसान की बुनियादी और जरूरी काम जो थे वो बहुत पहले मुकम्मल हो चुके हैं। गालिब दुनिया के अंदर ये सूरत हाल है कि लोगों को अल्लाह ताला ने खाना पीना जो देना वो दिया है, बाकी जिनको इंसान ने जरूरतें समझा हुआ है वो उसकी वाकियतन जरूरतें नहीं। हाँ, अगर इंसान यहीं रहने वाला हो, उसे हमेशा यहां रहना हो, उसकी जरूरतें बहुत हो सकती हैं। लेकिन हम और आप अपने आप को अगर समझ लें कि हमारी हैसियत क्या है, हमारी जरूरतें घट जाएंगी। और जिस बंदे की जरूरतें कम होती हैं ना, उसके मसाइल भी बहुत कम होते हैं। याद रखो, आज आप और मैं अपनी जिंदगी में बड़े मसाइल से दो चार, हम और आप मसाइल की कसरत की शिकायत करते हैं। इस्लाम मुझको और आपको सिखाता है अपनी जरूरतें घटा लो, अपने मसाइल खुद ब खुद कम कर लोगे। तुमने जरूरतें बढ़ाकर अपने लिए मसाइल बढ़ाए और फिर अपने मसाइल में अपने आप को कुछ यूं उलझा लिया कि आज इस दुनिया से पीछा छुड़ाना मुश्किल है। और आज दुनिया को हमने इसी कसरत की मसाइल की कसरत की वजह से इस कदर अपने दिलो दिमाग पर मुसल्लत कर लिया कि आखिरत कहीं ईमान की रमक के तौर पर तो बाकी है लेकिन उस अकीदे के तौर पर बाकी नहीं जो मेरे दिलो दिमाग पर आपके दिलो दिमाग पर असर दिखाए। भाइयों, मुहासबा करो अपने आप का, जायजा लो अपने आप का। सुभान अल्लाह, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक बड़ी अहम बात कही है। ईमान है अगर मेरा और आपका इस आयत पर, अल्लाह ताला की इस बात पर अगर मेरा और आपका ईमान है तो आज से मेरे और आपकी इस दुनिया में जीने का ढंग सलीका बदलना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया, मन काना युरीदु हर्ज़ल आखिरति नज़िद लहू फी हर्ज़ी। तुम में से जो आदमी इस दुनिया के अंदर आखिरत की खेती करना चाहता है, अल्लाह ने कहा नजीद लहू फी हर्ज़ी, उसकी खेती में हम इजाफा करते जाते हैं, बरकत देना देते जाते हैं। इस दुनिया में हो लेकिन जो कुछ करते हो, दुनिया को जाहिर करते हो लेकिन उसके पीछे तुम्हारी आखिरत तुम्हारा निशाना है, तो अल्लाह ने कहा अल्लाह खूब देगा, ऐसे नवाजेगा कि आपकी दुनिया घटती बढ़ती नजर आएगी लेकिन आपकी आखिरत कभी घटेगी नहीं, आपकी आखिरत बढ़ती ही रहेगी। मन का न युरीदु हर्ज़ल आखिरा, जो दुनिया के अंदर आखिरत की खेती करना चाहता है, दुनिया वालों की नजर में वो घटता बढ़ता नजर आता है, कम हो रहा है, घट रहा है, बढ़ रहा है, लेकिन नजीद लहू फी हर्ज़ी, उसकी आखिरत की जो खेती है उसमें अल्लाह इजाफा ही करता जाएगा। वमन का न युरीदु हर्ज़ दुनिया, जिस आदमी की मेहनत और खेती का खुलासा बस दुनिया है, दुनिया में दुनिया के लिए जीता है, दुनिया में दुनिया ही के लिए मेहनत करता है, अल्लाह ने फरमाया नुती ही मिन्हा, देंगे भी तो बस थोड़ा देंगे, देंगे भी तो सिर्फ थोड़ा देंगे, और उससे बड़ा नुकसान यह होगा कि वमा लहू फिल आखिरति मिन नसीब, इस सारी मेहनत का, तगोदौ का, खेती का, सारी जो है मेहनतों का समरा आखिरत में कुछ नहीं मिलने वाला है। मेरे भाइयों, दुनिया में ऐसी मेहनत करो कि इस दुनिया में दुनिया मिले भी तो उसके साथ आखिरत जरूर जुड़ी रहे। दुनिया में मेहनत करो तो दुनिया कमाओ, दौलत कमाओ, जायदाद कमाओ, नाम कमाओ, शोहरत कमाओ, दुनिया का ऐश आराम कमाओ, जो कमाओ दुनिया के अंदर कुछ इस अंदाज से कमाओ कि उससे तुम्हारी मेरी आखिरत जुड़ी रहे। और कभी ऐसी गलती ना करो कि आखिरत को भूलकर दुनिया की वक्ती नेमतों में से किसी नेमत को अपनी जिंदगी का मकसद बना लो। जायदाद मकसद है, पैसा मकसद है, नाम मकसद है, ऐशो आराम मकसद है, दुनिया की कोई भी नेमत, दुनिया का कोई भी मुकाम, दुनिया की कोई भी चीज मकसद है। ऐसी जिंदगी जीने वाले ना बनो कि यह दुनिया कभी किसी को पूरी नहीं मिली, और अगर मिली भी तो किसी के पास बाकी नहीं रही। बताओ दुनिया में कोई इंसान है जिसने जितना कमाया था, बड़े मालदार, बड़े जमींदार, बड़े हुक्मरान, बड़े सब कुछ, उनमें से कोई अपने साथ अपना सब कुछ लेकर गया? क्या सब कुछ लेकर गया? नबी अलैहिस्सलाम ने कहा यकूल इब्न आदम माली माली, आदम का बेटा कहता है मेरा माल मेरा माल, ये जो हम कहते हैं ना मेरी इतनी जायदाद है, मेरा इतना बैंक बैलेंस है, मेरे पास इतनी कुछ दुनिया है, इब्ने आदम कहता है ये मेरा माल मेरा माल। अल्लाह कहता है वहल्लक या इब्ने आदम, ऐ आदम के बेटे जरा बता तो सही कि तेरे माल में से तेरा कुछ हुआ सिवाय उसके जो तूने खाया और खत्म कर दिया, ये तेरा हुआ, जो तूने पहना और बोसीदा किया ये तेरा हुआ, और जो तूने खर्च करके आगे भेज दिया वो तेरा हुआ, इन तीन के अलावा बता तो सही तेरे माल में से तेरा कुछ हुआ। आज यही मेरी और आपकी दुनिया की सच्चाई है भाई, इसीलिए इस दुनिया के सिलसिले में चौकन्ना रहो। आज हमारी आखिरत हमारे लिए मुश्किल इसलिए है कि हमने अपने लिए दुनिया को इस कदर ज्यादा करीब कर लिया है कि यह दुनिया मुझ पर और आप पर मुसल्लत है। इसीलिए भाइयों, दूसरी गलती कभी यह मत करना कि दुनिया में जी रहे हो
तो दुनिया को रुकावट समझते रहो कि ये दुनिया आखिरत की राह में रुकावट बनेगी। सुभानअल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए उस दौर के जो लोग थे उनको मुखातब करते हुए अल्लाह ने कहा अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। अल्लाह के नबी को नको मुखातब करके अल्लाह के नबी के जरिए उस दौर के लोगों को मुखातब करते हुए कहा कि ये एक दूसरे से ज्यादा माल कमाने जायदाद कमाने की जो दौड़ लगी है ना, मैं बड़ा तू बड़ा, मेरे पास ज्यादा तेरे पास ज्यादा, ये जो कसरत मैं तुम्हारे से ज्यादा रखता हूं तुम मुझसे ज्यादा रखते हो, ये जो दौड़ है इस चीज ने तुम्हें गाफिल कर दिया है, इस चीज ने तुम्हें तुम्हारी जिंदगी के मकसद से गाफिल कर दिया है। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहां तक कि तुम कब्रों तक जाकर पहुंचे। मुफस्सिरीन ने लिखा इस आयत का मतलब यह है कि इस दुनिया में माल की कसरत में कोई आदमी हमेशा जीतता नहीं है, आदमी इसी जीतने के चक्कर में लगा रहता, अचानक एक दिन मौत उसे आ लेती है और वह कब्र में सबको छोड़ छाड़ के चला जाता है। यही मेरी और आपकी दुनिया की हकीकत है भाइयों। हमारी दुनिया कितनी है, दो निवाले जो हम खाते हैं, कपड़ा कितना थोड़ा सा, दो चार मीटर जो हम अपने जिस्म पे पहनते हैं, इसके अलावा इस दुनिया में दुनिया की नेमतों में हमें क्या मिलता है, सर पे छत है, घूमने के लिए सवारियां हैं वगैरह, सब कुछ तो छूट जाता है, सब कुछ छोड़ के जाना है। इसलिए भाइयों, अपने आप को इस पूरे के पूरे एक जंगल में फंसे हुए इंसान को निकाल बाहर लाओ, अपने आप को सही सिम्त पे सफर करने वाला मुसाफिर बनाओ। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी अलैहिस्सलाम के जरिए हमें और आपको वो उस्वा दिया है कि आदमी दुनिया में रहे, दुनिया को इस्तेमाल करे, दुनिया को बरतना सीखे, लेकिन दुनिया में रहकर दुनिया का न रहे, वह आखिरत का बनकर जिंदगी गुजारे। इसलिए कि भाइयों, दो बातें अल्लाह ने कही, बड़ी अहम बातें हैं। कहा एक तो ये कि अल्लाह ने फरमाया वल आखिरतु खैर, दुनिया के मुकाबले में आखिरत बड़ी अच्छी है। आपको मालूम है दुनिया में सबसे बड़े मालदार के पास कितनी दौलत है? आप जानते हैं फोर्ब्स में लिखा जाता है दुनिया का सबसे बड़ा मालदार, दुनिया का सबसे मालदार खिलाड़ी, दुनिया का सबसे मालदार एक्टर, दुनिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट जो होता है, ये लिखे जाते हैं। इन सब की दौलत मिलाकर भी याद रखो, यौम आखिरत जन्नतियों में सबसे आखिरी दर्जे के जन्नकीत की जो दौलत होगी उसकी धूल भी नहीं है ये दुनिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अल्लाह के नबी ने ये बात बयान फरमाई, मुख्तसर अल्फाज में आपके सामने रख दूं। आपने फरमाया कि जब जन्नती, सबसे आखिरी जन्नती जाएगा, सबसे आखिरी जन्नती जब जन्नत में जाएगा तो अल्लाह ताला उसे क्या देगा पता है आपको? अल्लाह के नबी ने फरमाया ये पूरी दुनिया इससे 10 गुना बड़ा अल्लाह तबारक व तआला उस आखिरी दर्जे के जन्नती को अता करेगा। सारी दुनिया आज किसी की मिल्कियत में नहीं, लेकिन कहा जन्नत का जो सबसे आखिरी दर्जे का जन्नती होगा उसको अल्लाह ताला जो देंगे वो नेमत वो दौलत वो क्या होगी? ये होगी कि अल्लाह ताला उसे ऐसी जन्नत देगा जो जन्नत इस दुनिया के मुकाबले में कम से कम 10 गुना बड़ी होगी, 10 गुना बेहतर होगी, 10 गुना ज्यादा नेमतों वाली होगी। और भाइयों, वहां की हर नेमत भी इस दुनिया की नेमतों के मुकाबले में 1000 गुना बेहतर। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहा करते थे कि देखो, ये जो जन्नत की नेमतों का तज़किरा सुनते हो कि वहां फल मिलेंगे, वहां तुम्हें अच्छे खाने मिलेंगे, तुम्हें अच्छी शराब मिलेगी, अच्छा दूध मिलेगा, अच्छा शहद मिलेगा, कहा कि इब्ने अब्बास ने कहा ये जो नामों में जो तुम देखते हो सिर्फ नामों का आपस में ताल्लुक है, वरना मजा लुत्फ और उसकी अपनी हकीकत की बात करो तो दुनिया में आज तक किसी इंसान ने ना वो मजा देखा है, ना सुना है, ना चखा है, ये मुशाबहत सिर्फ नाम की है, वरना जन्नत की जो नेमतें उनके मुकाबले में दुनिया बड़ी बेमजा है। इसलिए भाइयों, ईमान के जरिए आखिरत की उस लज्जत का तसव्वुर करो और दुनिया की लज्जतों के पीछे भागने से अपने आप को बचा लो। अल आखिरतु खैर, आखिरत बेहतर है। और दूसरी बात अल्लाह ने कही, अब का आखिरत में जो कुछ मिलेगा तुम्हारा रहेगा, तुम्हारे पास रहेगा, हमेशा रहेगा, कोई छीन नहीं पाएगा, कोई कमी नहीं आएगी, तुम चाहो तो और इजाफा होगा लेकिन उसमें कोई कमी नहीं आएगी, वो तुम्हारा अपना होगा, एक बार तुम्हारा होगा तो हमेशा के लिए होगा। और इस दुनिया में चाहे तुम सारी दुनिया की बादशाहत अपना लो, तुम्हारा अपना नहीं रहेगा, ये बहरहाल तुमसे छीन कर जाने वाली है, जो छूटने वाली है उसके चक्कर में बाकी रहने वाली दुनिया का सौदा, बाकी रहने वाली आखिरत का सौदा ना करो। यही पैगाम इस्लाम ने मुझको और आपको दिया है। हाजिर ने गिरामी, आज जो बात मुझे आपको इस खुतबे में याद दिलानी थी वो यही बात थी कि देखो,
इस दुनिया में अल्लाह ने मुझको और आपको भेजा है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुझको और आपको दो सबक बड़े अहम पढ़ाए। एक तो ये कि ये दुनिया रास्ता है, मंजिल नहीं, और ये दुनिया रुकावट है, ये हमारे हमारा मकसद नहीं है। इस दुनिया को रास्ता समझकर गुजरते चले जाओ, इस दुनिया को रुकावट समझकर इसे फलांगना सीखो, इसके चक्कर में, इसके चरणों में, इसके कदमों में बैठकर इसकी गुलामी करने वाले ना बनो। ये दो सबक ऐसे हैं कि जिस मोमिन बंदे को याद होंगी, वही बंदा आखिरत रुखी जिंदगी गुजारेगा, आखिरत में कामयाबी की फिक्र में जिंदगी गुजारेगा। फिर वो हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ जैसा दुनिया का बड़ा मालदार भी होगा, फिर भी जन्नत की बशारत नबी अलैहिस्सलाम उसे देंगे। अबू बकर सिद्दीक जैसा बड़ा मालदार होगा, लेकिन सारे मालदारी के बावजूद वो अल्लाह ताला का सबसे मुकर्रब बंदा होगा। उस्मान गनी जैसा सबसे बड़े मालदारों में से एक होगा, लेकिन फिर भी उनके माल से वो अपनी जन्नत की खुशखबरियां ही कमाएंगे, वो अपने माल से अपनी आखिरत बर्बाद करने वाले नहीं बनेंगे। यही पैगाम अल्लाह ताला ने मुझको और आपको दिया है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आपको माल के, दौलत के, दुनिया के, शोहरत के, नाम के, यहां की जायदाद, यहां का पैसा, यहां की सारी नेमतों के फितरे से अल्लाह तबारक व तआला मुझको और आपको बचा ले। अल्लाह तबारक व तआला आखिरत की फिक्र में जीने वाला मुझको और आपको बनाए, आमीन। हाजरीन गिरामी, इस वक्त आप हजरात सभी जानते हैं कि मुल्क के तूल अर्ज में बिलखसूस जुनूबी हिंद के इलाके के अंदर आप जानते हैं कि बारिशों की कसरत है। बारिश अल्लाह ताला की नेमत है, लेकिन ये नेमत भी जब जरूरत से ज्यादा हो जाए तो अक्सर व बेशतर लोगों के लिए जहमत बन जाती है। बारिशों की कसरत की वजह से कई मुकामात पे घरों के गिरने की खबरें आ रही हैं, कई मुकामात पर फसलों की तबाही की खबरें आ रही हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने हम और आपको सिखलाया कि अगर कभी बारिशें रहमत न होकर जहमत बन जाएं, तो उस वक्त हम एक दुआ पढ़ा करें कि अल्लाहुम्मा हवालेना वला अलेना, अल्लाहुम्मा हवालेना वला अलेना, कि अल्लाह ताला ये बारिशें बरसा हमारी आबादियों पर नहीं, हमारे दरमियान नहीं, हवाले ना अतराफ व अकनाफ की वादियों में बरसा, अतराफ व अकनाफ की पहाड़ियों पे बरसा, अतराफ व अकनाफ की खेतियों पे बरसा, हम पर ना बरसा, हम पे बरसा कि हमारे लिए ऐसे जहमत ना बना। भाइयों, इस मौके पे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ को खुद भी पढ़ने का एहतमाम करें और दुनिया वालों के अंदर भी इस तालीम को आम करें कि रहमत की है ये बारिश, ये अल्लाह ताला की रहमत है, इस रहमत को रहमत ही रहने देने के लिए ये दुआ करें कि अल्लाहुम्मा हवालेना वला अलेना, कि अल्लाह ताला हम पर ये बारिशें हों तो हम पर ना होकर हमारे अतराफ व अकनाफ हों और ऐसे मुकामात पर हों कि जहां बारिश के बरसने से इंसानियत का भला हो, जमीन फिर से जिंदा हो, लोगों के फायदे और मनफात की चीजें इस बारिश के जरिए उगें। ये दुआ कसरत से मुझको और आपको करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला इस बारिश का जो खैर है उस खैर से हम सबको मालामाल फरमाए, और इस बारिश में अंदर अगर किसी कोई तकलीफ जहमत है, अल्लाह हमारी और आप सबकी उससे हिफाजत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जब तक दुनिया में रखे, ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। हम में से जो परेशान हैं, अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, जो अल्लाह जो लोग मसाइल से दो चार हैं उनके मसाइल को हल फरमाए, जो वफात पा गए अल्लाह तबारक व तआला उनकी मगफिरत फरमाए, जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए, और जो लोग इस दुनिया के अंदर दीन के लिए, इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए और पूरी इंसानियत के भले के लिए कोशिश कर रहे हैं, खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनका हामी और नासिर और उनका मददगार हो जाए, और अल्लाह ताला हम और आपको बंदगी की राह में मदद जी मदद अता फरमाए, और बुराइयों की राह में अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको रुकने बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।